उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ और उसके आसपास के इलाकों में रह रहे लोग हैरत में तब आ गए जब उन्होंने आसमान में लाइन से जलते बल्ब जैसी कोई चीज देखी। जैसे ही लोगों की नजर रोशनी की इस लड़ी पर पड़ी, सभी इसे कैमरे में कैद करने लगे। लोगों की निगाहें आसमान से हट नहीं रही थीं, क्योंकि ये नजारा उन्हें चौंका देने वाला था। लोग बस टकटकी लगाए इस अद्भुत रोशनी को देख रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे आसमान में कोई ट्रेन जा रही हो। लोगों ने इस नजारे का वीडियो बनाना शुरू किया और वायरल करने लगे। जिसने भी ये वीडियो देखा वो भी हैरान था। तरह तरह के कयास लगाए जाने लगे कि आखिर ये क्या चीज आसमान से गुजर रही है। किसी ने कहा एलियंस हैं, तो किसी ने कहा कि रॉकेट है, लेकिन असल सच्चाई किसी को पता नहीं चल सकी। चलिए हम आपको बताते हैं कि आखिर में ये रोशनी कैसी थी। असल में ये दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति टेस्ला और स्पेस एक्स के मालिक एलन मस्क के स्टारलिंक इंटरनेट सैटेलाइट हैं, जो भारत के आसमान से गुजरे थे। एलन मस्क इन सैटेलाइट्स को लगभग हर दूसरे महीने रॉकेट से अंतरिक्ष में छोड़ते हैं। एलन मस्क इस स्टारलिंक इंटरनेट सैटेलाइट के जरिए पूरी दुनिया को अंतरिक्ष से बेहतरीन और तेज इंटरनेट की सुविधा देना चाहते हैं। ये धरती से 550 से 570 किलोमीटर की ऊंचाई पर उड़ते हैं। इससे पहले पिछले साल दिसंबर में भी पंजाब में स्टारलिंक सैटेलाइट्स देखने को मिले थे और तब भी लोगों के ऐसे ही चौंका देने वाले रिएक्शन सामने आए थे। हालांकि असलियत का पता चलने के बाद लोगों का डर खत्म हो गया था।